Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora me हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? अभी उठ गई मैं। बाहर देख लिया तो विंडो से बहुत स्नो था, तो इसलिए बाहर आ गई बालकनी से देखने के लिए। दिस इज़ द व्यू फ्रॉम माय पोर्च। अभी सुबह का 5:30 है। चारों तरफ देख लो, पूरे स्नो है। रात भर स्नो पड़ रही थी, स्नो गिर रही थी। इट वॉज स्नोइंग ऑल नाइट एंड आप देख ही रहे हो कितना स्नो है। अभी ऑफिस को भी जाना पड़ेगा। आई फील सो लेजी गाइस। अभी मतलब इतने ठंड में बाहर स्टेप आउट करना इज लाइक अ मिनी साइज वर्ल्ड वॉर। देखो स्नो। चलो ले कोई ना, वी हैव टू गो। ऑफिस है तो लेट्स गो। आई टेक यू टू ऑन ए राइड टुडे। तब तक मैं रेडी होके आ जाती हूँ, तब तक आप लोग एंजॉय करो द व्यू को। बाय बाय, आई सी यू शॉर्टली। हेलो गाइस, इट्स टाइम फॉर ऑफिस। तो चलो, बाहर तो बहुत स्नो है। आई शो यू टुडे हाउ कितना डिफरेंट है आज। ओ भाई, उधर देखो। आई डोंट इवन वांट टू स्टेप आउट। एक बार उस तरफ घूम के देखो। Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora mi corazón tú estás. ओके, तो अभी ये सब निकालना है बिफोर वी गो, नहीं तो पीछे वाले और हमको भी कुछ नहीं दिखेगा। एंड वी यूज दिस इसके लिए। Y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. इट इज हार्ड टू रिकॉग्नाइज ये ब्लैक कार, पूरा वाइट कार जैसा दिख रहा है। Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla. Mamacita, vámonos de. After 15 minutes of car cleaning, finally we are all set to go. थोड़ा बहुत ड्राइविंग के लायक बन गए हमारे कार जो है। नहीं तो पहले आई वाज प्लेइंग हाइड एंड सीक, विच वाज माय कार, विच वाज अंकल्स कार, विच वाज आंटीज कार करके। अब तो थोड़ा आई कैन रिकॉग्नाइज माय ओन कार। Fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie. तो ये मैं ऑलमोस्ट 6:10 तक आ गई नीचे एंड अभी 6:30 हो रहा है। 7:30 को मेरी ऑफिस है। इट इज़ अबाउट 1 hour 15 minute का ड्राइव। देखना पड़ेगा, आज तो थोड़ा लेट ही होगा। ये जो अभी आप नॉर्मल रोड्स देख रहे हैं छोटा मोटा, ये थोड़ा बहुत लेट होगा क्लीन करने में। लेकिन एक बार हाईवे हिट कर दिया तो हाईवे शुड बी वेरी क्लीन। वहाँ पे कांस्टेंट क्लीनिंग होता रहता है। यहाँ पे बीच बीच में आके देयर बी क्लीनिंग, तो थोड़ा बहुत लेट होता है। Más. Contigo me quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi. फाइनली हम हाईवे पे जा रहे हैं। आई शो यू द डिफरेंस। वहाँ पे बहुत क्लीन रहते हैं। Buscaba una así. देखो हाईवे पे थोड़ा बहुत स्मूथ है, सारे हटा दिए गए। Desde que. ओ
लेके आना बहुत इजी होगा, स्पेशली इन द स्नो। नॉर्मल टाइम पे भी दिल से रिवर्स पार्किंग थोड़ा बहुत सेफ है, बिकॉज जो ब्लाइंड स्पॉट रहते हैं पीछे व्हेन यू आर बैकिंग ऑफ, वो आपको एनकाउंटर नहीं करने पड़ते। स्नो के टाइम पे इट इज़ मोर ईजियर, स्पेशली ब्लाइंड स्पॉट की वजह से एक रीज़न है, और दूसरा इज़ फ्रिक्शन। स्नो के टाइम पे थोड़ा बहुत कार भी स्किड होते हैं, तो इट इज़ ऑलवेज सेफ़र, रिवर्स पार्क करना ही सेफ़र रहता है। तो आप जब गाड़ी को निकालते हैं वो यू नीड नॉट बैक ऑफ, मतलब रिवर्स करके नहीं निकालना पड़ेगा, सीधा फ्रंट गियर पे निकाल सकते हो। सेकेंड टिप जो मैंने यूज़ कर दिया, मैं हमेशा करती हूँ, इज़ आपके फ्रंट विंडशील्ड वाइपर्स जो रहते हैं उसको उठा के रखना पिछले रात, अगर इफ़ यू आर अबाउट टू फेस स्नो। जैसे मैंने कल रात को पार करने के टाइम पे ना, मैं फ्रंट विंडशील्ड वाइपर्स को ऐसा ऊपर रख दिया, तो स्नो क्लियर करना अगले दिन जब आप आते हो नीचे, स्नो क्लियर करना बहुत आसान रहता है। आपको वाइपर्स के अराउंड नहीं जाना पड़ेगा, पूरा फ्लैट सरफेस, मतलब जो हमारे ग्लास रहते हैं ना, वो ऐसा फ्लैट सरफेस पे ही स्नो रहते हैं, तो इट विल बी ईजियर टू क्लियर ऑफ। दीज आर द 2 टिप्स आई विल फॉलो, होप इफ इन द फ्यूचर आपको भी ये थोड़ा बहुत काम आएगा। देखो कितना डार्क एंड ग्लोवी है। अभी थोड़े देर में फुल सनराइज के बाद थोड़ा आ जाते हैं लाइट। ओके, वहाँ पे देख लिया तो जो व्हीकल्स हमको दिख रहा है, दैट इज व्हाट वी यूज स्नो क्लियर करने के लिए ऑन द रोड्स। देखो ऐसा कुछ ऐसा दिखता है, जिससे वो दे यूज दैट स्नो उठाने के लिए। तो दैट इज व्हाट दे यूज टू रिमूव द स्नो एंड रोड्स को थोड़ा बहुत ड्राइविंग के लायक बनाने के लिए। Buscaba aún así y por fin te conseguí. वहाँ पे आपको स्नो ट्रक दिख रही है, देख लो। Desde que te vi, yo me enloquecí. वहाँ पे देख लो गाइस, एक और स्नो ट्रक। स्नो के टाइम पे नॉर्मली बहुत सारे स्नो ट्रक्स दिखते हैं टू क्लियर द स्नो, एंड सॉल्ट वाले ट्रक्स भी रहते हैं। सॉल्ट वाले ट्रक्स क्या करते हैं, वो ऐसे पूरे रोड पे सॉल्ट, दे कीप स्प्रेडिंग सॉल्ट, एंड ये तो स्नो ट्रक है जिससे बाजू में जो स्नो गिरते हैं उसको उठाते हैं, मतलब बाजू में रोड साइड तक जो जाते हैं, pushes it to the side and उसको उठाते हैं। एंड ये पार्किंग लॉट्स, हमारे घर के बाहर जो स्नो है उसको भी निकालने में यही यूज़ करते हैं। नॉर्मली रोड्स पे तो सॉल्ट ट्रक्स आ जाते हैं, सॉल्ट डालते हैं, तो द स्नो विल कीप मेल्टिंग। ऐसे तो थोड़े फ्रीक्वेंसीज में डालते रहते हैं, सो स्नो डजंट एक्यूमुलेट रोड के ऊपर। वहाँ पे देखो कितना बढ़िया दिख रहा है, जैसा दिखता है इतना मज़ेदार तो नहीं है स्नो, आपने देखा ही होगा। आज सुबह ऑलमोस्ट 15-20 मिनट्स लगा मेरे को गाड़ी के ऊपर जो भी स्नो था उसको हटाने में। ओके, तो मैं ऑलमोस्ट 6 तक स्टार्ट हो गई थी ऑफिस के लिए। स्नो हटा के स्टार्ट होने तक ऑलमोस्ट बस 6:30 हो गया था। उस टाइम पे बहुत डार्क था, रोज़ ऐसे ही रहते हैं, व्हेन आई कम डाउन थोड़ा बहुत डार्क रहता है। एंड धीरे धीरे एज आई गो ऑन थोड़ा सनराइज तो आ जाता है। ऑलमोस्ट अभी 7:05 है टाइम, 7 o'clock तक सनराइज आ जाते हैं। आज सन नहीं दिख रहा है, लाइटिंग तो आ गया लेकिन सन नहीं दिख रहा है, बिकॉज क्लाउडी है ना स्नो की वजह से। तो स्नो मतलब इट इज़ जस्ट लाइक रेन ना, थोड़ा कम टेम्परेचर्स में इट बिकम स्नो, तो इसकी वजह से क्लाउडी है एंड सन नहीं दिख रही है, चुपके दिख रहा है सन। Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora me por... तो भाई इट्स ऑलरेडी 7:22, आज तो लेट हो गया, होता है कभी कभी, कोई ना, विल एडजस्ट।
टाइम, ओके, यू ऑल्सो स्टार्ट ऑन टाइम. टाइम पे स्टार्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट है. लेकिन आई वॉज एनालाइजिंग वाई आई वॉज लेट. टाइम पे स्टार्ट होने के बाद भी मैं लेट आ गई बिकॉज आई वॉज शॉर्ट. ओके, माई कार इतना बड़ा है, मैं इतना छोटा हूँ, तो पूरे स्नो हटाने में इट टुक मी 20 minutes. यू ड्रिंक कॉम्प्लान एवरी डे, ग्रो टॉल यू ग्रो. उसके बाद आपको कार क्लीन करना आसान हो जाएगा. 10 minutes में फसक, यू कैन गो ऑन टाइम. मुझे तो कूद के क्लीन करना पड़ा. आपको अगर आप यू ग्रो टॉल ना इजीली Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. ऑलरेडी 7:30 हो गया. इट इज़ ऑफिस का टाइम एंड मुझे अभी 3 एग्जिट जाना पड़ेगा. 8th एग्जिट पे है हम. मेरी ऑफिस तो 5th एग्जिट पे है. ईच एग्जिट 1 माइल रहता है ऑलमोस्ट. हमेशा नहीं रहता, इट ऑलमोस्ट रहता है. थोड़ा बहुत कम, सम स्पेशल केसेस में कम ज़्यादा भी रहता है. अभी सीन ये है कि मैं ऑलरेडी लेट हो गई हूँ. देखना है अभी, चलेगा थोड़ा बहुत इधर उधर हुआ तो भी चलेगा, लेकिन रोज़ लेट नहीं जाती हो क्या, आप लेट मत जाना. ऐसे थोड़ा बैड वेदर के और स्पेशल सिचुएशंस पे थोड़ा बहुत चलेगा. आप जब साउथ की तरफ जाते हो, नंबर्स, एग्जिट का नंबर्स विल बी डिक्रीजिंग. एंड जब आप नॉर्थ की तरफ जाते हो तो वो इंक्रीज़ हो जाते हैं. फ़िलहाल तो मैं साउथ की तरफ जा रही हूँ. तो 7 के बाद 6 के बाद 5th मेरा एग्जिट आ जाएगा. ओके, फाइनली एग्जिट 5 तो आ गया, डीप रिवर. जैसे आप देख रहे हो, मैं किटअप तो हो गई ऑफिस के लिए, मेरी एग्जिट पे आ गई. तो बाय बाय, सी यू ऑल, थैंक यू सो मच फॉर स्टेइंग विद मी. एंड फिर मिलते हैं एक और व्लॉग में. तब तक लाइक शेयर सब्सक्राइब करो. आई सी यू सून. बाय बाय, टेक केयर. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí.